कोरोना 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 इस शब्द से आज हर कोई डर रहा है। अगर किसी को साधारण खांसी जुकाम भी हो जाए ना, तो मन में केवल एक ही ख्याल आता है कि मुझे कोरोना तो नहीं। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। मैं आपको बताऊंगा कि क्या खांसी जुकाम या बुखार कोरोना के लक्षण है या नहीं। दोस्तों, अगर आपको बुखार है या लगातार खांसी हो रही है तो आपको 7 दिन तक घर पर रहना चाहिए और आपको खाना व दवाइयाँ घर पर ही पहुंचानी चाहिए। लेकिन आपको पता कैसे चलेगा कि ये सिर्फ साधारण बुखार है या कोरोना वायरस का अटैक है। दरअसल कोरोना वायरस के 2 प्रमुख लक्षण हैं। पहला, लगातार सूखी खांसी और दूसरा बुखार। अगर किसी को ये दोनों लक्षण हैं या इनमें से कोई एक लक्षण है तो सावधान हो जाने की ज़रूरत है। अगर आप बहुत ज़्यादा छींक रहे हो, आपकी नाक बह रही है या आपको सिर दर्द भी है तो आप बीमार हो सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपको कोरोना वायरस है। क्या आपको पता है कि कोरोना वायरस में होने वाला बुखार कितना ज़्यादा होता है और लगातार होने वाली सूखी खांसी का क्या मतलब है? दरअसल इसका मतलब है कि यदि आप खांस रहे हैं लेकिन इसमें बलगम नहीं आ रहा, यानी आपके टिश्यू में कोई चिपचिपा पदार्थ नहीं दिख रहा। लगातार खांसी का मतलब है कि आप बार बार खांसे जा रहे हैं लेकिन आपको बार बार अपना गला साफ़ करने की ज़रूरत पड़ रही है। और कैसे पता लगाएं कि आपको जो बुखार है वो कोरोना वायरस वाला बुखार है? सबसे पहली बात तो अगर आपको बुखार होगा तो आपको पता चल जाएगा कि आपको बुखार है। तकनीकी तौर पर अगर आपके शरीर का तापक्रम 37.8 डिग्री सेल्सियस या 100 डिग्री फ़ारेनहाइट से ज़्यादा है तो आपको बुखार है। अगर आपके पास थर्मामीटर भी नहीं है तो आपको अपना शरीर ज़्यादा गर्म होने पर पता चल जाता है। और यदि आपको कोई छूता है तो आपकी छाती और पीठ गर्म होगी। अगर आपको इनमें से कोई भी लक्षण हो रहा हो तो आपको और आपके साथ रहने वाले लोगों को 2 हफ्ते तक घर पर रहने की ज़रूरत है। अगर आप अकेले रहते हो तो 7 दिन तक घर पर रहना होगा। और बुखार और खांसी ठीक ना हो रही हो तो तुरंत डॉक्टर को दिखाएं और कोरोना का टेस्ट कराएं। याद रखिए, हम भारतीयों को कोरोना पर विजय पानी है। और अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।